हेलो दोस्तों, आज हम आपको बताते हैं बहुत ही शानदार सिरप है मैकबेरी सिरप। यह कफ रिलीफ सिरप है एंड एंटी एलर्जी सिरप है। अगर किसी भी भाई की अगर खांसी है तो एंटी एलर्जी वाली खांसी उसमें काम करती है। बहुत ही शानदार सिरप है। और बात करें हम इसकी तो यह शुगर फ्री आती है, स्ट्रॉबेरी फ्लेवर आती है, स्ट्रॉबेरी वाला फ्लेवर आता है और शुगर फ्री आती है। बात करें हम एमआरपी की तो एमआरपी 131 रुपये, खास ज़्यादा एमआरपी नहीं है, 100 ml की। और बात करें कंपनी की तो ये आती है मैकलॉस कंपनी आती है इथिकल कंपनी आती है। ओरिजिनल सिरप, अगर किसी के भी खांसी हो रही है तो इस सिरप को सेवन करें, बहुत ही शानदार रिजल्ट है।